देखिए गाइस, मेरा बन रहा है कचौड़ी। कैसा लग रहा है आप लोग को? मेरा कचौड़ी को बताइए, आगे कमेंट कीजिएगा। देखिए इसमें मसाला हम इसमें डाल दे रहे हैं। कचौड़ी में डाल देंगे हम मसाला। देखिए इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे अभी। देखिए गाइस, कचौड़ी फ्राई अच्छी तरह से कुकर में इसको डालेंगे। कुकर में इसको अच्छी तरह से डालें। फिर हम इसको पानी डालेंगे इसमें। कुकर में डाल दिए और इसमें सीटी लगवा लेंगे।